शहजादी ने आहिस्ता से फानूस को छुआ लम्हा भर को हर शय जैसे रुक गई न हुआ चली न चराग लर्जा सिर्फ फानूस के अंदर से एक नर्म सी सुनहरी रोशनी फूटने लगी जो आहिस्ता आहिस्ता गहरी होने लगी नूरफिशा का दिल धड़कने लगा जैसे वो किसी ऐसे राज के करीब जा रही हो जो बरसों से दफन हो फानूस के अंदर धुंध की मानिंद रोशनी घूमती रही और फिर इस रोशनी में एक निस्वानी चेहरा उभरा उदास मगर रोशन बाल सुनहरी आंखें नीले समंदर जैसी गहरी माथे पर चांदी की बिंदिया। वो चेहरा बोला मैं लाल हूँ मुश्किल में हूँ आपसे मदद मांगने आई और अब तो ये नूर की बेटी ताव ही है मेरी आखिरी उम्मीद नूरफिशा ने पीछे हटने के बजाय एक कदम आगे बढ़ाया मगर मैं तो सिर्फ दुआएं करती हूँ किसी को किया आजाद कर सकती हूँ लाल नूरा की आवाज नरम मगर मजबूत थी तो सबसे बड़ा जादू है। फानूस जलाती रही वही रोशनी मेरे कैद पर भारी पड़ी फानूस अब मुकम्मल तौर पर रोशन हो चुका था और शहजादी के गर्द फिजा में चमकते जर्रे गर्दिश करने लगे नीचे महल के सहन में परिंदे जाग गए चराग खुद बखुद जल उठे और आसमान की गरज रुक गई जैसे कायनात इस लम्हे को संभाल रही हो मगर दूसरी तरफ बहुत दूर एक पुरानी सिया पहाड़ी पर एक वीरान कले में एक खौफनाक आग खिली जादूगर ने उठते ही फानूस की रोशनी महसूस की इसकी पेशानी पर सिया धुआं गर्दिश करने लगा कैद टूटी ये कैसे मुमकिन है फिर वो गुस्से से चलाया फानूस की चाबी सिर्फ शहजादा नूर के पास थी तो ये लड़की वही है इसने एक सिया पत्थर पर हाथ मारा और सामने पानी का आईना उभरा इसमें शहजादी नूरफिशा की झलक नजर आई अब वक्त आ गया है अगर वो लाल नूरा को आज़ाद कर दे तो मेरा जवाल करीब है इसे रोकना होगा हर कीमत पर अल्फादेर महल में शहजादी नूरफिशा अभी तक फानूस को देख रही थी लाल नूरा की आवाज अब धीमी हो रही थी याद रखना रोशनी हमेशा आजमाइश से गुजरती है तुझे अंधेरों से टकराना होगा अपनों से जुदा होना पड़ेगा मगर अगर ताव डी नहीं तो ताव न सिर्फ मुझे बल्कि खुद को भी आज़ाद कर लेगी शहज़ादी की आंखों में एक चमक सी आ गई इसने पहली बार फानूस को दिल से थामा और उस लम्हे इसके माथे पर एक छोटी सी रोशनी नमोदार हुई जैसे आसमान ने इसके मुक़दर पर महर लगा दी हो